कासामृत सिरप दोस्तों जो कि बहुत ही पुरानी बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक मेडिसिन है, जिसका तो हर प्रकार की खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। या खांसी की जो है दोस्तों एक तरह की एंटीबायोटिक दवा है। जैसे अगर आपको पुराने से पुराने खांसी या खांसी के साथ आपका जो सांस फूल रहा है, जकड़न है या फिर कफ निकल रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए, खांसी की हर प्रकार की समस्या को ठीक करने के लिए आप जो है सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि यह सिरप जो है हर प्रकार की खांसी की समस्या को ठीक करने में बहुत ही अच्छा वर्क करता है। उसका जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी हमें देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों इस दवा यूज करने से पहले एक बार डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि डॉक्टर आपके एज और हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग दवा की डोज को अलग अलग डिसाइड करते हैं। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसी दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।